All right. So yesterday we were discussing about methods of string. So we have to continue with the same topic, methods of string. Whatever I'll be typing, whatever I'll be explaining, parallel on your PC you type. Okay. And after implementing the method, note down the method in your notebooks. Then only you will get the real meaning clear. Date dal diji aapki copy mein. Our today method is count method. My string is S. Abracadabra is the string. I am taking string abracadabra. Maine ek variable liya S aur us S variable ki jo value hai wo string hai abracadabra. Remain in the interactive mode only. All of you remain in the interactive mode. Now our function is count function. Count function kya karega? It will count how many times the substring is occurring in the main string. Please pay attention here and understand the meaning first. Jaise abracadabra meri puri string hai. Maine isme se ek substring uthai. Substring ka matlab hota hai slice, chota sa hissa. Jaise main ye keh raha hu, I want to count the occurrence of AB. Abracadabra string mein AB substring. String is the whole part. Substring is the part of the whole string. Ab ye AB string meri main string mein kitni baar repeat ho rahi hai? Do baar. To ye answer aayega 2. Online class meaning is clear. What is the meaning of count function? It will count the occurrence of substring into the main string. Ki aapki substring aapki original string mein kitni baar repeat ho rahi hai. Am I clear, Tavleen? Kinjal, Manjot, is the concept clear? Vinayak, concept clear hai? Vanya, ab iska second part, count function hi chal raha hai. Abhi maine journal check kiya ki AB string meri given string mein exist kar rahi hai. Agar kar rahi hai to kitni baar, to abracadabra mein AB count karo kitni baar aa raha hai. Ek baar ye AB, ek baar ye AB. दो बारी आ गया. अब देखो s डॉट काउंट ए बी कॉमा सिक्स, ए बी कॉमा सिक्स. अब सिक्स का मतलब क्या है पहले सुनो. फाइंड आउट द सिक्स्थ इंडेक्स. दिस इज जीरो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स. This is the sixth index. Sixth index ke baad jo aapki string hai wo hai ye. Sixth index ke baad ye aapki string hai. Sixth index onwards is AB string there? If there, then how many times? One time. Count the occurrence of AB substring from sixth index onwards. Got it? Index, sixth index. Ye index dekho na. Ye zero index hai. Ye one index hai. Ye two hai.
ये 3 है, ये 4 है, ये 5 है, ये 6 है. अच्छा इसका आंसर बताओ जरा. From sixth index, count the occurrence of substring DAB. One, sixth index ये, sixth index से लेके end तक count करो. DAB आ रहा है, ये रहा DAB. डाबरा में DAB तो आई गया. अब इसका आंसर बताओ. सॉरी, एस डॉट काउंट एक्स वाई जेड 6 0. वाई 0 बिकॉज दिस सब स्ट्रिंग इज नॉट एग्जिस्टिंग फ्रॉम सिक्स्थ इंडेक्स ऑनवर्ड्स, सो इट विल गिव द रिजल्ट 0. विनायक क्लियर है? वृति, हिमांशु, वान्या, दीपक, आपको क्लियर है? क्रिश, नाउ सी इट्स नेक्स्ट पार्ट एंड द लास्ट पार्ट. एस डॉट काउंट ए बी स्ट्रिंग, सर्च द स्ट्रिंग स्टार्टिंग फ्रॉम 4 टिल 8. इसका मतलब सुनो, स्टार्ट फ्रॉम द इंडेक्स 4, इंडेक्स नंबर 4 से शुरू कीजिए, 4 5 6 7, 8 अपर लिमिट है, 8 इज द अपर लिमिट. अपर लिमिट इंक्लूड नहीं होती, उससे एक कम रहता है. 4 5 6 7, 4 5 6 7 इंडेक्स ये रहा, 4 5 6 7. इस वाले इंडेक्स में क्या आपकी ए बी स्ट्रिंग आ रही है? अगर आ रही है तो कितनी बार आ रही है, अगर नहीं आ रही तो 0. यस, हु विल टेल दी आंसर? ऑनलाइन क्लास, कौन बताएगा आंसर इसका? द आंसर इज 0. द आंसर इज 0, क्योंकि बेटा ये आपकी फोर्थ इंडेक्स है. 0 1 2 3 4, 4 5 6 7, 8 इंक्लूड नहीं होगा क्योंकि अपर लिमिट इंक्लूड नहीं होती. तो इस वाले स्ट्रिंग में ए बी स्ट्रिंग नहीं आ रही तो 0. एम आई क्लियर? क्लियर है जी? ऑल राइट, नाउ नेक्स्ट फंक्शन इज फाइंड फंक्शन. एस इक्वल टू एरोप्लेन, और आई चेंज द स्ट्रिंग कैसा ब्लांका. एस डॉट फाइंड कैसा, एस डॉट फाइंड कैसा ब्लांका, कैसा. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस? इन द गिवन स्ट्रिंग फाइंड, सर्च वेदर दिस सबस्ट्रिंग एग्जिस्ट और नॉट. काउंट फंक्शन से कैसे डिफरेंट है? काउंट फंक्शन में काउंटिंग होती है, कितनी बार वो रिपीट हो रहा है, एक बार, दो बार, तीन बार. फाइंड फंक्शन इज यूज्ड टू फाउंड वेदर इट इज देयर और नॉट. ओके,
if it is there, उसका मिनिमम इंडेक्स क्या है? अब ये देखो, CASA ये रहा, सबसे लोएस्ट इंडेक्स होगा C का, पहले करेक्टर का, वो होगा जीरो, तो आंसर विल बी जीरो. सब स्ट्रिंग के फर्स्ट करेक्टर का, जैसे ये देखो दोबारा, सो वी वर डूइंग द फाइंड फंक्शन कैसाब्लांका वाला. आई रिपीट द लेक्चर अगेन. फाइंड फंक्शन इज यूज्ड टू फाइंड द सबस्ट्रिंग, एंड इफ सबस्ट्रिंग इज देयर इन द मेन स्ट्रिंग, इट रिटर्न्स द लोएस्ट इंडेक्स ऑफ इट. जैसे मैंने यहां पे कासा सर्च किया, कासा ये रहा. अब कासा सबस्ट्रिंग का इंडेक्स क्या है? 0, 1, 2, 3. तो 0 इज द लोएस्ट इंडेक्स, 0 आ गया. देन आई सर्च फॉर ब्ला, ब्ला ये रही ब्ला. हेयर इज द स्ट्रिंग ब्ला. अब इसका इंडेक्स देखो, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 5, 6 is the index of bla, but the lowest index is of first character, that is 4. So 4 aa gaya. Third case of find function, if you are searching for the substring which is not in the main string, then by default find function will display -1, क्योंकि and नाम की substring यहां पे exist ही नहीं करती. Okay, अब मैं एक function लिख रहा हूं, and जिसका भी मैं नाम लूंगा वो बच्चा unmute होके इसका answer देगा. Yes, विनायक unmute करो और answer दो इसका. विनायक अनम्यूट करो बेटे. यस सर. हाँ विनायक, ये देखो ध्यान से, ए एंड सी सबस्ट्रिंग यहां पे है, चेक करो. यस सर. हाँ, ए एंड सी ये रही. अब इसका इंडेक्स बताओ, लोवेस्ट इंडेक्स. स्टार्ट द इंडेक्स फ्रॉम हेयर, स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो. तो मुझे बताओ इसका लोएस्ट इंडेक्स क्या बनेगा विनायक? ए. बेटा ये वाली ए एन सी स्ट्रिंग यहां पे है ना, ये देखो. यस सर. तो इसका इंडेक्स बनाओ, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 6, 7, 8 ये रहा. तो लोएस्ट कौन सी वैल्यू है? आपकी वॉइस ऑडिबल नहीं है. क्या बेटे? सर आपकी वॉइस ऑडिबल नहीं है. अब ऑडिबल है सर? क्लियर नहीं आ रही सर. क्लियर नहीं है? मेरी आवाज क्लियर नहीं है? यस सर. दोबारा सुन ध्यान से, ए एन सी स्ट्रिंग यहां पे है. सर क्लियर नहीं है सर आवाज. चलो मैं ही बोलता हूं आंसर को. ए एन सी स्ट्रिंग ये रही. स्टार्टिंग द इंडेक्स जीरो हेयर, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 6, 7, 8 इनका इंडेक्स है. लोएस्ट वैल्यू इज 6, सो आंसर इज 6. अब क्लियर है विनायक आवाज? क्लियर है आप सबको? फाइंड फंक्शन क्लियर है? ओके, नाउ नेक्स्ट फंक्शन इज इंडेक्स फंक्शन.
index function is exactly like find function, but with one difference. If your substring is not in the main string, find function generate minus one, index function will generate error. Ye dekho. Please see here. कैसा तो कैसा का इंडेक्स क्या रिटर्न होगा जीरो. नाउ सी हियर इंडेक्स ऑफ बी एल ए एन ब्लान एग्जिस्ट कर रही है. देखो पहले इज ब्लान स्ट्रिंग अवेलेबल इन द मेन स्ट्रिंग. यस तो व्हाट इज द लोवेस्ट इंडेक्स फोर. फोर इज द आंसर. नाउ सी X, Y, Z is not available. So index function will raise an error. अगर ये find function होता तो minus one return होता. अगर ये find function होता तो minus one return होता. Index function raises an error. Am I clear? Online class, Tavleen, Pragati, Harnoor, plus one A Harnoor. Harnoor Kaur of 11th A. Harnoor Kaur, your name is announced third time and third time you are raising your hand. Kinjal, is the lecture clear? Gurjot Singh. So find function, if the string is not in the given string, if the substring is not in the given string, find function will generate minus one. But in the case of index function, if your string is not in the given string, it will raise an error. Am I clear with all these functions up till now? All right. Now, next function. Is al num string is xyz 1 2 3. Is al num beta, is al num function ki full form hai alpha numeric. Either your string should have alphabet, either it should have number, or both. If it contains alphabet or numbers, it is true. Otherwise, it is false. Ab ye kya hoga batao? True ke false? True. Check this one. Isko kaun batayega answer? True ke false? True. Alphabet or numbers or both. Iska bataiye. True. Okay. Tell me for this. स्पेशल कैरेक्टर भी साथ में है. फॉल्स. इज एल नम फंक्शन की फुल फॉर्म है अल्फा न्यूमेरिक. इट चेक वेदर योर स्ट्रिंग कंटेन्स अल्फाबेट और नंबर और बोथ, नॉट एनी स्पेशल कैरेक्टर. क्लियर? ओके. नेक्स्ट फंक्शन इज स्ट्रिंग इज कॉमर्स. एस फोर नाम की एक स्ट्रिंग है एंड द वैल्यू इज कॉमर्स. फंक्शन इज अल्फा. इज अल्फा क्या चेक करेगा? डज योर स्ट्रिंग कंटेन अल्फाबेट्स? ओनली अल्फाबेट्स. इफ यस
रिजल्ट इज ट्रू, तो इसका बताओ रिजल्ट क्या होगा? ट्रू. S5 इक्वल टू एबीसी 1 2 3. S5 डॉट इज अल्फा, फॉल्स, क्योंकि इसमें अल्फाबेट तो है पर नंबर भी आ गए. इज अल्फा कहता है सिर्फ अल्फाबेट होने चाहिए पर इसमें नंबर भी है, सो रिजल्ट इज फॉल्स. ऑनलाइन क्लास जिसे लेक्चर क्लियर है जल्दी थंब रेज करो. इमीडिएटली रेज योर थंब जिन्हें लेक्चर थॉरली क्लियर है. आशुतोष कालिया, आई एम लुकिंग किसका थंब ऊपर नहीं है. ऑल राइट, नाउ चेक फॉर दिस वन. हु विल टेल आंसर ऑफ दिस वन? ट्रू के फॉल्स? False, because string is 1 2 3 and 1 2 3 are not alphabets, so this is false. Clear? Am I clear, all of you? Yes. Now next string, next function is lower. Is lower function ye check karta hai क्या आपकी स्ट्रिंग में सारे कैरेक्टर्स लोअर एबीसी में है कि नहीं. लोअर केस मतलब छोटी एबीसी. दिल्ली स्ट्रिंग में ईच एंड एवरी कैरेक्टर इज इन लोअर केस, सो रिजल्ट इज ट्रू. रिजल्ट इज ट्रू. S8 इक्वल टू दिल्ली. इसका बताओ क्या आंसर आएगा? फॉल्स, बिकॉज ऑल द कैरेक्टर्स आर इन कैपिटल, नो कैरेक्टर इज इन लोअर केस, सो इट इज फॉल्स. अच्छा इसका बताओ जरा. अकेला डी कैपिटल है, बाकी लोअर केस है. Only D is capital, rest are lowercase. Again false. All characters must be in lowercase. Okay? Samriddhi, Vinayak, Gursirat, lecture is clear?